सिमरन जी, आज हम आपके लिए प्यार भरी शायरी लेकर आए हैं। प्लीज शायरी को लाइक कीजिएगा। आंखों के सामने हर पल आपको पाया है, आंखों के सामने हर पल आपको पाया है, अपने दिल में सिर्फ आपको ही बसाया है। आपके बिना हम जिए भी तो कैसे, आपके बिना हम जिए भी तो कैसे, भला जान के बिना कोई जी पाया है, भला जान के बिना भी कोई जी पाया है।